बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हाज़िर हूँ आपके खिदमत में पाकिस्तान वेदर अपडेट के साथ। नाजरीन, आज इतवार के रोज़ मुल्क भर में मौसम कैसा रहेगा, मज़ीद कहाँ कहाँ पर बारिश का इम्कान, मूसलाधार बारिशें, यालाबारिश, शदीद आंधियाँ और बारिशों का नया सिलसिला, तो ताज़ा तरीन रिपोर्ट शेयर करूँगा। अगर आप रोज़ाना चाहते हैं कि मौसम के हाल से बाखबर रहें तो बराए मेहरबानी चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास आसानी से पहुंच सके। शुक्रिया। वेदर लवर्स, ताज़ा तरीन मौसमी सूरत हाल के मुताबिक इस वक्त मगरबी हवाओं का सिलसिला मुल्क के बालाई इलाकों के ऊपर मौजूद है। आज फिर से कश्मीर, गिलगित बिल्तिस्तान, बालाई शुमाली पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा में तेज़ हवाओं, आंधी, गरज चमक के साथ बारिश और यालाबारी के इम्कानात हैं। पहाड़ों पर बर्फबारी हो सकती है। बाकी कराची समेत सिंध, कोयटा समेत बलूचिस्तान और जनूबी वस्ती पंजाब में मौसम साफ खुश्क रहेगा। मज़ीद रिपोर्ट के मुताबिक बारिशों का दूसरा सिलसिला 28 फरवरी से मुल्क में दाखिल होगा। इस सिलसिले से पाकिस्तान के बेशतर इलाकों जिसमें खैबर पख्तूनख्वा, कश्मीर, गिलगित बिल्तिस्तान, पंजाब और बलूचिस्तान के इलाकों में गरज चमक के साथ बारिशें हो सकती हैं। इस दौरान शुमाली और शुमाल मगरबी सिंध के इलाकों में भी गरज चमक के साथ बारिश के इम्कानात हैं। खैबर पख्तूनख्वा, कश्मीर, गिलगित बिल्तिस्तान, बालाई और वस्ती पंजाब समेत शुमाली बलूचिस्तान के भी इलाकों में 90 से 80% इलाकों में बारिशों के इम्कानात हैं। इस दौरान कहीं कहीं पर यालाबारी के इम्कानात हैं। जनूबी पंजाब में भी बारिश हो सकती है जिसकी अपडेट वक्त पर दी जाएगी। तब तक के लिए इतना ही, मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।